सर्दियां आई नहीं कि लोगों को सर्दी खांसी जुकाम अपनी चपेट में ले लेता है। बच्चे हो या बूढ़े सभी इसकी चपेट में आ जाते हैं। लेकिन ये दादी नानी के जमाने वाले नुस्खे से आपको चिद्दी से जिद्दी खांसी जुकाम से राहत मिल जाएगी और आपको महंगी दवाइयां भी नहीं खानी पड़ेगी। तो आपको एक पैन में पानी गर्म करके उसमें एक छोटी कटोरी गुड़ डालकर अच्छे से मिला लेना है। फिर उसमें ऊपर से 1 चम्मच इलायची पाउडर, 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच सौंठ और ऊपर से थोड़ा सा काला नमक डालकर इसे धीमी आंच पर तब तक पकाएं जब तक यह गाढ़ा न हो जाए। और अब आपका ये देसी कफ सिरप बनकर तैयार है। अब इसकी 1 चम्मच 1 गिलास गर्म पानी में डालकर पिए। खांसी जुकाम कहाँ गायब हो गया पता भी नहीं चलेगा। ऐसे ही और हेल्थ टिप्स जानने के लिए हमारे पेज को आज ही फॉलो करें।